आज मैं आप सबको बताने वाला हूँ समाकर्षण चूर्ण, जो सर्दियों के लिए बहुत ही अच्छी घरेलू नुस्खे हैं। और ये जो आप देख रहे हैं, इसके लिए हम लोग का वैसे सामग्री है मिश्री, और ये है हमारा नागकेसर का चूर्ण, ये पीपल, ये सौंठ, ये तेजपत्ता, दालचीनी और ये काली मिर्च और इलायची। अब इन सबको हम लोग पहले इसको चूर्ण कर लेंगे। अब हम बताने वाले हैं, इन सभी का हम लोग चूर्ण कर चुके हैं। ये है सौंठ का चूर्ण, ये आपका काली मिर्च का चूर्ण, ये आपका तेज पत्ता का चूर्ण, और ये पीपल का चूर्ण। पहले पीपल को चूर्ण करने के लिए पहले थोड़ा पीपल को अच्छी तरह से सेंक लेंगे आगी में, जिससे वो थोड़ी सी हल्की सी फूल जाए। और ये आपका इलायची, छोटी इलायची का पाउडर है, ये आपका दालचीनी का चूर्ण है, और ये है आपका नागकेसर का चूर्ण। नागकेसर का चूर्ण ये आप हल्के से दर्रे दर्रे ले सकते हैं। और इसमें एक एक अच्छी बात है कि आप इन जितने भी चूर्ण हैं, इन सभी को हमानदिस्ता में चूर्ण करने का कोशिश करें, क्योंकि मशीन से चूर्ण करने से क्या होती है, उसमें एक गर्मी पैदा होती है, जिसके चलते वो थोड़ी सी नष्ट हो जाती है, उसमें जो ऊर्जा है। अब हम सभी चूर्ण को एकत्र मिला लेंगे धीरे धीरे। दिन में एक बार सुबह कुछ खाने के बाद 1 ग्राम हल्के से गर्म पानी के साथ दिन में एक बार लें। ये करीब 1 सप्ताह तक दोहराएं। इसमें अब हम लोग मिश्री मिला लेंगे, और मिश्री अच्छी वाली बढ़िया किस्म का मिश्री लें, जिससे उसमें कोई मिलावट नहीं होती है, धागे वाली। और ये इसे अच्छी तरह मिलाने के बाद इसको हम एक डिब्बा बंद डब्बे में रख लेंगे।